हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हाउ आर यू ऑल? आई होप कि आप सब बढ़िया होंगे और आगे भी बढ़िया रहना। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारे पीसी में होने वाली साउंड प्रॉब्लम के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बेस्ट सेटिंग्स बताऊंगा जिससे आपकी साउंड प्रॉब्लम बहुत ही कम होगी। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना और साथ ही साथ अगर चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन को ऑन में सेट कर लो और वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर लीजिए। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको सर्च बार ओपन कर लेना है। सर्च बार ओपन करने के बाद यहाँ पे टाइप करना है साउंड। यहाँ पे साउंड सेटिंग वाले ऑप्शन में चले जाना है। साउंड सेटिंग वाले ऑप्शन ऐसे ही ऑन करते हैं तो आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको साउंड कंट्रोल पैनल वाली सेटिंग में चले जाना। आपको यहाँ पे स्पीकर वाला ऑप्शन दिखेगा। स्पीकर वाले ऑप्शन में ग्रीन टिक आ रहा है, मतलब आपका स्पीकर इनेबल है, मतलब आपका स्पीकर अभी चालू है। इसकी जगह आपको कुछ ऐसा डिसेबल वाला ऑप्शन दिखता है तो आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है और इसको इनेबल कर लेना है। सो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम तो आपकी साउंड की यहीं से सॉल्व हो जाती है। फिर आपको इसमें राइट क्लिक करे रहना है और नीचे प्रॉपर्टी वाले ऑप्शन में जाना है। प्रॉपर्टी वाले ऑप्शन में क्लिक करते ही जनरल में आपको सबसे इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे ये देखनी है कि नीचे जो इस यूज दिस डिवाइस है इसको हमेशा इनेबल करे रहना है। अगला ऑप्शन है आपका लेवल्स का, जिसमें साउंड लेवल आपको देखनी है। इसको आप हमेशा 50 से ऊपर करे रहें जिससे अपनी बेस्ट क्वालिटी साउंड्स भी आती है। और अगले ऑप्शन में आपको यहाँ पे देख लेना है कि जैसे मैं सेटिंग कर रहा हूँ बस आपको वैसी ही रखे रहनी है। लाउडनेस इक्वलाइजेशन को आपको ऑन करे रहना है, बाकी सारी ऑफ करे रहनी है। अगला ऑप्शन जैसे कि आप देख सकते हैं एडवांस का है। एडवांस मतलब आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेटिंग्स कर सकते हैं। जैसे कि मेरे जो अभी रनिंग साउंड है वो 16 बिट और 48,000 हर्ट्ज में चल रही है। जैसे मैं आप इसका टेस्ट भी लेता हूँ तो मेरे को अच्छे से अपनी साउंड सुनाई दे रही है। सो आपको जौन सी सेटिंग करनी है यहाँ पे अपने पीसी के हिसाब से कर सकते हैं। अगर आपको कम लग रही है ये सेटिंग्स तो आप इसमें बढ़ा भी सकते हैं हर्ट। अगर आपको मेरी तरह करना है तो मेरी तरह भी कर सकते हैं। आपको यहाँ पे स्पार्शियल साउंड वाला ऑप्शन में चले जाना है। यहाँ पे आपको इसको ऑफ ही रखना है। और अगर आप पास सोनिक हेडफोन है मतलब तो सोनिक 4 हेडफोन में कर लेना है। अगर नहीं है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे, इसको आप ऑफ ही रखिए जैसे मैं कर रहा हूँ। फिर यहाँ पे अप्लाई कर लेना है। अप्लाई करने के बाद ओके कर लेना है। अगर आपने मेरी वाली सेटिंग्स यूज़ करी होगी तो आपकी साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी। आई होप कि यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल में सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।